अभी चाबी स्विच ऑन है। जैसे ही गाड़ी स्टार्ट, आपकी लाइट ऑफ हो जाएगी और डैमो आपका काम करने लग जाएगा। अस्सलामुअलैकुम, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। तो आज एक ऑटोमेटिक चेक करेंगे। ये वॉल्वो मान वीको एक्ट्रोस ये कौन सा गाड़ी का है? वीको। तो चलो इसमें से आज ऐसे चेक करेंगे वीको वाला। आज इसको चेक करते हैं, प्रॉपर इसके कनेक्शन करते हैं, देखते हैं ये कैसे चेक होता है और ये काम कर रहा है कि नहीं काम कर रहा। तो साथ साथ रहें। ये 24 वोल्ट 120 एम्पेयर का कटआउट है। 24 वोल्ट 120 एम्पेयर टेमनू का कटआउट है। इसकी 3 पिन है। एक लाइट की है, एक चाबी स्विच, एक ट्रैक करंट। ये इसका आ गया माइनस, अर्थ आ गया। ये बैटरी पॉजिटिव, ये रेक्टिफायर का लाइट बंद करने वाला। तो चलो इसके कनेक्शन करते हैं और देखते हैं ये काम करता है कि नहीं और इसके कनेक्शन किस तरह होते हैं। नहीं है, चलो इसको पहले टांके लगा लेते हैं रूटर वाली वायर को। तार का टुकड़ा हो, इसको पहले टांके लगाते हैं रूटर वाली जगह पे। रूटर को जरूर कनेक्शन देंगे। चौबीस वोल्ट 120 एम्पेयर टेमनू का है ये वीको। तो ये इसके हो गए, ये फील्ड वाली वायर होगी जो कार्बन की है दोनों। तो अभी इसको माइनस लगाते हैं। अर्थ ये आ गई अर्थ हमारी। ये अर्थ आ गया। और इसके लिए हमें 2 टच लैंप चाहिए, तकरीबन 2 टच लैंप, 2 बल्ब। क्रिप तो इसका नहीं है, चलो वायर ही लगाएंगे। तो ये कर देते हैं इसका रोटर। ये कार्बन वाली होगी जो रोटर की कार्बन वाली वायर। टेप कर लेते हैं। ये अर्थ हो गया। ये दोनों कार्बन हो गए जो रूटर के कार्बन। टेस्ट लैंप लग गया। अभी इसको लाइट वाली वायर लगाते हैं।
ये आ गया हमारा 24 वोल्ट। ये 24 वोल्ट आ गई। अच्छा, ये इसकी आ गई बैटरी की प्लस, जो डैमनो के ऊपर आती है प्लस, ये उसकी होगी प्लस। इसको दे देते हैं प्लस। शमी गौर से देखना है, बात को समझना है। ये आ गई प्लस, ये तुमको काम आएगी ना, फिर रोज़ रोज़ नहीं बताएंगे। ये इसकी आ गई एक वायर, ये लाइट की चाबी स्विच, ट्रैक करंट, ये ट्रैक करंट होगी। ये उसकी साथ की होगी चाबी स्विच की। ये आ गई डैशबोर्ड लाइट। कनेक्शन हमारे मुकम्मल। ये बैटरी, ये माइनस अर्थ, ये रूटर हो गया। ये लाइट की आ गई, एक चाबी स्विच, एक ट्रैक करंट। अभी देखते हैं ये लाइट बंद करेगा कि नहीं। जैसे इसके ऊपर करंट देंगे, इसको ऑफ होना चाहिए, इसको आई हो जाना चाहिए। अभी चाबी स्विच ऑन है, जैसे ही गाड़ी स्टार्ट, आपकी लाइट ऑफ हो जाएगी और डैमनो आपका काम करने लग जाएगा। इस कटआउट के इस तरह कनेक्शन होते हैं और बाहर इस तरह चेक होता है। उम्मीद है कि आपको समझ आ गई होगी। क्यों शमीम, आ गई समझ? कितने दिन तक? बस ये याद रखना है। देखो, जैसे गाड़ी स्टार्ट होती है रेक्टिफायर करंट डालेंगे, ये देखो डायनेमो काम करेगा। हाँ, डैमनो काम करेगा। ये लाइट बंद होगी, ये डैमनो काम करने लगा। डैशबोर्ड का लाइट है। हाँ, डैशबोर्ड का लाइट है। डैशबोर्ड का लाइट ऑफ हो जाएगा। ऑफ हो जाएगा। तो उम्मीद है कि आपको इसके कनेक्शन समझ आ गए होंगे और इसको किस तरह चेक करते हैं बाहर, आपको समझ आ गए होंगे।